Welcome students to your learning classes, and in previous video we discussed the chapter 12th of your EVS book Changing Time, and in today's video we will discuss about the question answers of chapter 12 Changing Time. Let's begin. First question is fill in the blanks. So in EVS test, or you can say in EVS papers, you find many fill ups, MCQs, match the followings and true false. So these are integral part of your EVS papers. So first one, Chetan Das moved from Dash to a place near Delhi. So Chetan Das kahan se move karke Delhi aaya tha? He moved from Dera Ghazi Khan. You all know that Dera Ghazi Khan is a place in Pakistan now, but before partition Pakistan is also a part of India. And Dera Ghazi Khan was also a part of India. But due to partition, people traveled from one place to another and they suffered lot of hardship. So students, next one is Chetan Das was dash years old when he shifted to India. At that time, he was only 9 years old. चेतन दास डॉटर गॉट मैरिड एंड मूव टू. चेतन दास की डॉटर की मैरिज हो गई और वो कहाँ मूव किया उसने? शी शिफ्टेड टू पलवल. पलवल इज अ सिटी, अ डिस्ट्रिक्ट इन द स्टेट ऑफ हरियाणा. सो वेन एवर यू वर आस्क्ड टू लोकेट पलवल, यू विल लोकेट इट इन हरियाणा. फोर्थ वन, चेतन दास डैश सन लिव्ड इन दिल्ली. चेतन दास के टू सन और एक डॉटर थे. सो चेतन दास का कौन सा सन रहता था दिल्ली? यंगर सन, छोटा बेटा. एंड एल्डर सन इज लिविंग इन सोना. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. राइट टी फॉर ट्रू एंड एफ फॉर फॉल्स स्टेटमेंट. फॉर सम टाइम दे ऑल स्टेड इन अ बिग हाउस. आफ्टर पार्टीशन व्हेन दे मूव्ड अ प्लेस नियर टू दिल्ली, दे लिव्ड इन अ बिग हाउस? नो, दे लिव्ड इन ह्यूज टेंट्स दैट वर पुट ऑन ह्यूज ग्राउंड. So this is a false statement. A few years ago, Raju renovated his house. No, a few years ago, Raju renovated his toilet and bathroom. So this is also a false statement. We will write F. Third one, so many big high-rise buildings have come up in Gurugram. When Chetan Das was traveling from Delhi to Sohna, on the way, in Gurgaon, what he saw? He saw big high-rise buildings. So this is true. To cook, Suman used to sit on the floor in the kitchen. Suman, who is Suman? Suman is Chetan Das' wife. And Suman used to sit on the kitchen floor and use mud chula to cook. So this is a true statement. So we will write T. Next one. Why did Chetan Das family move from Pakistan to India? 1947 में आपको सबको अच्छे से learn हो चुका है, आप सब अच्छे से समझ चुके हो. Due to partition, two countries form हुए थे. One is India and the other one is Pakistan. So due to the partition, they moved from Pakistan to India. So we will write the answer. Chetan Das family moved from Pakistan to India due to the partition of India and Pakistan. Let's move to the next question. What type of kitchen did he build? So before the marriage of Chetan Das, he built a kitchen in the courtyard and a toilet in the backyard. So what type of kitchen did he build? He built a small kitchen in the courtyard with mud chula and places to keep vessels. Yes, this is the mud chula where Suman is cooking food for the family, and these are the shelves, the places where they were keeping the vessels, utensils. So move to the next question. Why did Chetan Das mother coat the floor with the mixture of cow dung and mud? You can see in this picture that Chetan Das' sister Gudiya and his mother, they were mixing mud and cow dung. So why they coat this mixture on the floor? Chetan Das' mother coated the floor with the mixture of cow dung and mud to keep away the insects.
सो जो काउडंग है उसकी वजह से इंसेक्ट्स जो है वो फ्लोर के आसपास नहीं आते, घर के अंदर नहीं आते। लेट्स मूव। व्हाई डिड चेतन दास फादर यूज नीम एंड कीकर वुड फॉर फ्रेमिंग द रूफ? आपने अच्छे से पढ़ा था कि वुड एंड नीम एंड कीकर का जो वुड है, ये आपको स्मॉल टर्माइट्स दिखाई दे रहे हैं सब जगह, ये वुड को धीरे धीरे ईट करके उसको खत्म कर देते हैं। बट जो नीम और कीकर का वुड है, इवन टीक, टीक भी एक ट्री है, फर्नीचर बनाने के लिए यूज होता है जिसका वुड, नीम, कीकर, टीक, इनका जो वुड है वो टर्माइट रेजिस्टेंट होता है, मतलब टर्माइट्स का उनके ऊपर इफेक्ट नहीं होता। एंड यू विल ऑल्सो नो दैट नीम का जो ऑयल है, अगर वो डायरेक्ट टर्माइट पे स्प्रे किया जाए, टर्माइट्स के ऊपर डाला जाए, तो टर्माइट्स धीरे धीरे खत्म होने लग जाते हैं। सो नीम एंड कीकर ट्री वुड आर टर्माइट रेजिस्टेंट। सो व्हाट्स द रीजन? द रीजन इज दैट दे आर टर्माइट रेजिस्टेंट। नेक्स्ट, लोकेट पाकिस्तान, हरियाणा। हरियाणा में आपको सोना, पलवल, गुरुग्राम अगर लोकेट करने को भी कहा जाए तो दैट मीन्स यू विल मार्क ओनली हरियाणा एंड दिल्ली ऑन द मैप ऑफ इंडिया। सो पाकिस्तान इज अ नेबरिंग कंट्री और ये आपका राजस्थान, पंजाब और गुजरात के साथ का जो ये वाला एरिया है, ये इस बॉर्डर के वेस्ट साइड, इस साइड आप क्या शो करेंगे? आप पाकिस्तान लोकेट करेंगे। आप इन बॉर्डर्स के इस तरफ आपका पाकिस्तान है एंड दिस रेड कलर, ये जो रेड कलर का आपका है दिस इज हरियाणा एंड दिस वन, ये जो व्हाइट कलर का आपको दिखाई दे रहा है दिस इज दिल्ली एंड सोना, पलवल, गुरुग्राम, दे आर इन दिस पार्ट। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। लिस्ट डिफरेंट मटेरियल्स यूज इन चेतन दास हाउस ड्यूरिंग 60 ईयर्स। सो फर्स्ट हाउस जो चेतन दास के फादर ने आफ्टर पार्टीशन जब वो सोना आए तब उन्होंने बिल्ड किया, दैट वॉज बिल्ड अप ऑफ मड, हस्क, गनी बैग्स, काउडंग, नीम एंड कीकर ट्री वुड। बट एट द टाइम ऑफ चेतन दास मैरिज, चेतन दास ने घर में कुछ चेंजेस किए। व्हाट ही डिड? ही यूज सीमेंट बिकॉज सीमेंट बिल्ड्स हाउस स्ट्रॉन्गर, यूज अनबेक्ड ब्रिक्स, आयरन वो एंड वुड, एंड ही डिड टू मोर थिंग्स। ही बिल्ड अ किचन इन द कोर्टयार्ड एंड टॉयलेट इन द बैकयार्ड, दीज टू मेन इम्प्रूवमेंट्स इन द हाउस। थर्ड टाइम हाउस में चेंजेस तब हुआ जब चेतन दास के एल्डर सन राजू के मैरिज की गई। दे यूज सीमेंट जस्ट लाइक द सेकेंड हाउस बट दे यूज बेक्ड ब्रिक्स दिस टाइम। बेक्ड ब्रिक्स आर मोर स्ट्रॉन्गर देन अनबेक्ड ब्रिक्स। एट द टाइम ऑफ चेतन दास मैरिज दे बिल्ट अ टॉयलेट बट दे डिडेंट प्लेस अ पाइपलाइन फॉर ड्रेनेज, बट दिस टाइम दे अरेंज पाइपलाइन इन टॉयलेट। दे पुट लेंटिल फॉर रूफ एंड मार्बल चिप्स फ्लोर। देन आफ्टर फ्यू इयर्स हिज सन राजू ही रेनोवेटेड बाथरूम एंड टॉयलेट। व्हाट ही डिड? ही पुट कलर टाइल्स इन द बाथरूम, राइट? सो स्टूडेंट्स आई होप आपको उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे। स्टे। सो स्टूडेंट्स वन मोर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर यू ऑल। यू हैव टू आइडेंटिफाई द पर्सन बाय द वर्क दे डू एंड द टूल दे यूज, राइट? सो फर्स्ट वन, द पर्सन हु लेज ब्रिक्स, यस यू ऑल नो ही इज अ मैसन एंड द टूल यूज बाय हिम इज अ ट्रोवल। ही यूज मैनी टूल्स बट द मेन टूल इज ट्रोवल। सो नेक्स्ट वन, मेक्स द पर्सन हु मेक्स डोर्स एंड विंडोज आउट ऑफ वुड, यस यू ऑल गेस्ड इट करेक्ट, इट्स कारपेंटर, राइट? एंड द टूल यूज्ड बाय हिम इज अ सॉ। थर्ड वन, ही फिक्सेस एंड रिपेयर्स टैप्स एंड पाइप्स ऑफ योर हाउस, यस योर आंसर इज करेक्ट, ही इज अ प्लम्बर एंड ही मेनली यूजेस अ पाइप रिंच। फोर्थ वन, फिट्स एंड रिपेयर्स वायर्स एंड प्लग्स, यस योर आंसर इज करेक्ट, ही इज एन इलेक्ट्रिशियन एंड ही मेनली यूज्ड स्क्रू ड्राइवर, टेस्टर एंड अ प्लायर।
The fifth one and the last one, a person who paints walls and doors of your house. Yes, your answer is correct. He is a painter and he mainly uses paintbrush along with paint to paint your house, to decorate your house beautifully. So students, have safe learning, have happy learning, and stay home, stay safe. Thank you, students.